हमी ने दी है उन्हें बेनीर नदी, हमी ने की है बेनीर सदी, हमी ने उनसे हरियाली के आंचल छीने, होठों से नमी आसमान से बादल छीने। मुझे बताया गया कि 2 NGOs हैं, जर्मनी से आई हैं और वो ये कार्यक्रम करा रही हैं, पर ये कार्यक्रम सोशल हाउस में हो रहा है। मैं सोच रहा था कि इस मंच का आप लोगों से परिचय कैसे कराऊं। मुझे याद आया कि जहांगीर ने कश्मीर के बारे में फ़ारसी में कहा था, गर फिरदौस बर रुए ज़मी अस्त, हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। दुनिया में अगर कहीं जन्नत है तो यही है, यही है, यही है। मैं भी गुस्ताखी करना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ कि अगर दिल्ली में उर्दू शायरी अदब का कोई पनाह घर है तो यही है, यही है, यही है। मुझे मालूम हुआ कि 2 NGOs जो प्रकृति को बचाने के लिए काम कर रही हैं, पानी बचाने के लिए काम कर रही हैं, हम भी यही करना चाहते हैं। मुझे लगता है जो लोग पर्यावरण को बचा रहे हैं उनकी ज़िंदगी ही कुदरत बनाती है। और उसी पे मैंने एक शेर लिखा है, शेर आप लोग साथ देंगे तो अच्छा लगेगा। यही है अपनी कहानी बस, यही है अपनी कहानी बस, ज़मीं आसमां पानी बस। यही है अपनी कहानी बस, ज़मीं आसमां पानी बस। बात तो ये सबके मन में थी, बात तो ये सबके मन में थी, निकली है अपनी जुबानी बस। एक हिंदी कविता लिखी है पानी बचाने के मुद्दे पर। जल हो थल में नभ और नल में, कठोर हिंदी है थोड़ी सी। जल हो थल में ज़मीन के नीचे, नभ और नल में। मैं शुरू करता हूँ, आप लोग साथ दीजिएगा। इस कविता में मैंने पिरोने की कोशिश करी है उन लोगों की तकलीफ़ जो बेपानी जगहों पे रह रहे हैं। गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ना जाने कितने क्षेत्र हैं भारत में जहाँ पे साल में अधिकांश समय पर सूखा पड़ा रहता है। लोग वहाँ पानी की एक एक बूंद को तड़पते हैं। कभी आप उन क्षेत्रों में जाएं तो वहाँ पे पूजनीय कोई देवता नहीं है, वो घड़ा है पानी का जो औरत नंगे पांव कभी कभी तपते सहरा में चलकर लेकर आती है। एक एक बूंद पानी की वहाँ पूजनीय है। और दिल्ली में आंगन धोए जा रहे हैं, शहरों के अंदर बड़ी बड़ी इमारतें बन रही हैं, उस इमारतों में रहने वाली ऊंचे घरों में लोग ज़मीन से इतना कट गए हैं कि ज़मीनी सच्चाई से भी कट गए हैं। पानी की अथाह बर्बादी हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, पेड़ काटे जा रहे हैं और नतीजा यही कि दिन ब दिन गांव सूख रहे हैं और बारी कुछ समय बाद शहरों की है। तो मुझे लगा कि उसी के ऊपर मुझे एक कविता लिखनी चाहिए। मैंने वो लिखी है। उनकी हाथों में खरोचें पैरों में छाले हैं, उनके हाथों में खरोचें पैरों में छाले हैं, जो किए हमने उनके हवाले हैं। सूखा पड़ा है जिनके जीवन थल नल में, जल है ओझल जिनके आज और कल में। इंसानी हक को आस कर दिया है, हमने उनकी जिंदगी को प्यास कर दिया है। इंसानी हक को आस कर दिया है, हमने उनकी जिंदगी को प्यास कर दिया है। हमी ने दी है उन्हें बेनीर नदी, हमी ने की है बेनीर सदी, हमी ने उनसे हरियाली के आंचल छीने, होठों से नमी आसमान से बादल छीने। हम हैं जिम्मेदार की थाली में रोटी सूखी है, जो ढो ढो के घड़े हाथों से किस्मत छूटी है। हम हैं जिम्मेदार की पौधे रेत निगलते हैं, हम हैं जिम्मेदार जो मौसम आग उगलते हैं। हम हैं जिम्मेदार की दरिया सहरा है तपता, छाला पैरों का जो है एक एक बूंद तरसता। बड़ी आस से प्यासा रण आसमान को तकता है, बड़ी प्यास से प्यासा रण आसमान को तकता है। माँ की छाती सूख गई और बच्चा दूध तरसता है। माँ की छाती सूख गई और बच्चा दूध तरसता है। किस किस का हिस्सा पी के हमने अपने रक्त को बहता ज्वार किया, किस किस का हिस्सा फेंका और किस किस का झूठा अधिकार किया। अपने हाथों से उनके सारे ख्वाब गवाकर हमने,
अपने हाथों से उनके सारे ख्वाब गवाकर हमने सच में बड़ी खता कर दी है आब गवाकर हमने। लौटाना होगा जल जिनको जलने का हमने श्राप दिया, पश्चाताप करना होगा जिसने भी है पाप किया। जल की कमी उन लोगों को बिन आंसू बहुत रुलाती है, दे अधिकार उन्हें जिनकी होठों की प्यास बुलाती है। इससे पहले कि सूखे जमीन आसमान, बेपानी हो जाए सारा ही जहान, हमें बचाना होगा कि पौधे ना उगलें रेत कहीं, मिट्टी ना हो जाएं लहलहाते खेत कहीं। एक एक बूंद के लिए भटकना ना पड़े, गले काटने ना पड़े, सर पटकना ना पड़े। कहीं मिट जाए जुनून, कहीं मिट जाए जुनून और बस खून बचे, दुनिया में पानी के नाम पर बहता खून बचे। कहीं मिट जाए मोहब्बत और बस जुनून बचे, दुनिया में पानी के नाम पर बस खून बचे। ये हाल तो दुनिया का होने नहीं देंगे, ये हाल तो दुनिया का होने नहीं देंगे। कुदरत को यूं बेऔलाद रोने नहीं देंगे। हम सवार लेंगे दुनिया हाथों से अपने, नदियां नई बहाएंगे इरादों से अपने। हम करके कोशिश जीत जाएंगे ये जंग जो जारी है। जीते तो जिंदगी जीती है, हारे तो समझो मौत हारी है। क्यों ना हो ये सबके कल में, क्यों ना हो ये सबके कल में, जल हो थल में नभ और नल में। क्यों ना हो ये सारे भूमंडल में, जल हो थल में नभ और नल में।